माय डियर फ्रेंड, टोडेक्स आप वीडियो पे देख रहा है। टोडेक्स है कफ लिंकटस, टोडेक्स कफ लिंकटस 100 ml टोरक्यू। सो दोस्तों, टोडेक्स से टोडेक्स कफ सिरप इसका यूज कैसे आपने इसी प्रकार यूज करना। टोडेक्स इट इज यूज टू टेक फॉर कफ if thin mucus in the nose, windpipe and lungs, making it easier to cough out. It also produce a relieves minor throat irritation. Measure it with a measuring cup and take it by mouth. Shake well before use. Torex cough syrup may be taken with or without food, but it is better to take it at a fixed time for cough adults and children 12 years of age and older. 30 mg every 6 to 8 hours as needed. Children 6 to 12 years of age 7 mg every 4 hours or 7.5 mg every 6 to 8 hours as needed. So दोस्तों, ये सीजनल कफ है एंड म्यूकस, ब्रोकन म्यूकस इरिटेशन, थ्रोट इरिटेशन जो कफ होता है, और नर्व एंडिंग इरिटेशन जो सीजनल इरिटेशन, थ्रोट इरिटेशन का वजह जो कफ खांसी होता है वो आपको रिलीफ करेगा संपूर्ण रूप में ये टोडेक्स कफ लिंकटस। तो दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए मैं इसके साथ कुछ 2-4 लाइन लिख के आपको जानकारी के लिए मैं दे रहा हूँ। सो दोस्तों, ये कफ सिरप आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा और आप इसी को देखा कि आप कहीं भी मेडिकल स्टोर से आप ले सकता है। टोडेक्स कफ लिंकटस, इस कफ लिंकटस के लिए टेस्ट स्वीट एंड हार्डनेस होगा। सो दोस्तों, ये आपने चाइल्ड के लिए 2.5 mg, एडल्ट के लिए 5 mg 4 आवर और 6 आवर आप दे सकता है। सो दोस्तों, ज़्यादा जानकारी के लिए आप वीडियो का साथ जो लिख कर कमेंट दिया वो देखो और इसका इस्तेमाल करके आप खुद ही आजमाओ। कफ सिरप कोई भी ड्राई कफ है, सीजनल कफ हो, इरिटेशन कफ हो, आपको रिलीफ मिलेगा। देन एंड देयर टू विथिन 15 मिनट के अंदर ही आपको रिलीफ मिल जाएगा। सो दोस्तों, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।